सो इसके ऊपर एक और स्पेस दिया है, मल्टीपल स्पेसेस दिए हैं जहाँ पे आप अपने कीज़, नेल्स या और कुछ छोटे सामान रख सकते हैं, विच इज़ वेरी हैंडी, जहाँ आपको सामान ऊपर ऊपर ही रखना है, राइट। और अगेन जैसा ये हैंडल दिया है, ये हैंडल बहुत ही अच्छा है, आप इसको स्ट्रेच करके निकाल सकते हैं, वापस ही अंदर चला जाता है। यहाँ पे इवन आप देखेंगे लॉक करने की जगह दी है, स्पेसिफिकली एक होल दिया है जिसमें आप प्रॉपरली एक्चुअली में अपना लॉक डाल सकते हैं। एंड इट्स अ वेरी सॉलिड मटेरियल, ये रगेड दिखता है, राइट, स्क्रैच प्रूफ है, मतलब ऑलरेडी इसमें जो इंग्रेविंग्स की गई हैं उससे ये स्क्रैच नहीं दिखेगा आपका। एंड ओवरऑल ये काफ़ी सॉलिड है। इसका वेट अगर देखेंगे तो अराउंड, आई एम श्योर इसका अराउंड 400 ग्राम्स इसका वेट होगा, बट लेट्स सी इसका वेट इज़ नॉट अवेलेबल ऑन द बॉक्स, या but this is really good quality box from Taparia. There was one from Stanley as well, but मुझे लगता है उसका quality is not that good. Taparia is good in this case. So yeah, that's the review of this. बाकी मैं अपने सामान इसमें डाल के and then I will use it. I'll suggest you to buy the same and use it at your home. So एक बार लेंगे, I'm sure ये this will last you your lifetime. आप अपने tools इसमें रख सकते हैं and yeah, just carry it if you need, you can carry it. I'm sure it is easily, you can carry this, right, and it will not break. So that's the thing. Thank you so much, and whatever your feedback is, please mention your feedback on this, and subscribe our channel. Yeah, that's all.